मैं हार्ट से खांसी आ रही है डॉक्टर साहब, हार्ट से। ऐसा है, हार्ट से कोई खांसी नहीं आती है, खांसी लंग से फेफड़े से ही आती है। ठीक है। कार्डियक कफ तब कहते हैं जब हार्ट फेल हो रहा हो, किस चीज में कमजोर होके बाहर पंप नहीं कर पा रहा है ब्लड, तो जो ब्लड उसके अंदर आ रहा है लंग से, वो बैक प्रेशर होता है, चक्का जाम हो जाता है। जैसे आपकी गाड़ियां जाम हो जाती है, बैक प्रेशर लग जाता है, वैसे लंग्स में बैक प्रेशर लग के लंग्स में पानी भरना शुरू हो जाता है। उसको कहते हैं कार्डियक कफ, यानी कार्डियक हार्ट की वजह से लंग्स में पल्मोनरी एडिमा होने की वजह से सांस फूलना, सीधा लेटने पे फिर ऑर्थोपनिया होना, पैरों में सूजन, खांसी आना, कार्डियक कफ। आप नहीं बता सकते बिना इको के, इको कार्डियोग्राफी करो, वो बताएगा।